नमस्कार, आप देख रहे हैं नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी और मैं हूं आपके साथ रहनुमा। हाल ही में मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने से कई बच्चों के मौत होने की खबर सामने आई है, जिसके बाद से पूरे देश में हड़कंप मच गया है। जितने भी पेरेंट्स हैं, माता पिता हैं, वो काफ़ी चिंता की स्थिति में हैं कि कहीं वो अपने बच्चों को गलत कफ सिरप तो नहीं दे रहे। इसके अलावा केंद्र सरकार ने भी एक एडवाइजरी जारी की है और सलाह दी है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप ना दी जाए। इन सभी मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं एम्स दिल्ली के जाने माने पीडियाट्रिशियन डॉक्टर पंकज हरी जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। सर, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यही है कि जो ये मौत के मामले सामने आए, अब ये आंकड़ा जो है वो 20 तक पहुंच गया है, तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि एक कफ सिरप पीने से ही बच्चों की मौत हो रही है? रहनुमा जी, देखिए, ये जो कफ सिरप से मौतें नहीं होती हैं। अगर कफ सिरप के अंदर जो कंपाउंड्स होते हैं, जैसे डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन है या फिनाइलेफ्रीन है या क्लोरफेनेरेमीन है, इनसे इनकी अगर डोज ज़्यादा हो जाए तो इनसे बच्चा सो सकता है ज़्यादा और स्लीपीनेस हो सकती है, लेकिन इससे किडनी फेलियर नहीं होता। तो कारण यहाँ कफ सिरप नहीं है, कारण यहाँ दवा की मैन्युफैक्चरिंग में खराबी होने की वजह से जो एक कंटामिनेंट होता है डाइथिलीन ग्लाइकॉल, जो कि एक दवा में पाया भी गया है टेस्ट करने पे, मोस्ट लाइकली कारण वो है। क्योंकि जिस तरह से जो बच्चों को होश खराब होना और किडनी शटडाउन या किडनी फेलियर होना है, ये कॉम्बिनेशन इस टॉक्सिन की वजह से ही होता है। और ये पहले पास्ट में भी हो चुका है। ये पीछे जो कंटामिनेशन हुआ था वो पैरासिटामोल में हुआ था। सो इसका ये मतलब नहीं होगा कि हम पैरासिटामोल लेना बंद कर दें बुखार के लिए। इसका समाधान हमें ये देखना है कि हमारे जो ड्रग रेगुलेशन है वो केयरफुल होना चाहिए, फार्माकोविजिलेंस सही होना चाहिए कि हमारी दवाओं में इस तरह का कंटामिनेशन ना हो। तो रीज़न कफ सिरप नहीं है, रीज़न इनफैक्ट डाइथिलीन ग्लाइकॉल जैसा सब्सटेंस है, जो कि दवा बनाने में सस्ता होने की वजह से लोग मिला देते हैं। और एक्चुअली जो सब्सटेंस होता है वो प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल होता है, जो कि बहुत छोटे अमाउंट में डालना होता है। तो ये जब दवा मैन्युफैक्चरर्स जो हैं पैसा बचाने के लिए इस तरह से कंटामिनेशन करते हैं, तो इस तरह की समस्या आती है। अभी मौसम बदल रहा है, ठंड आने वाली है, तो मोस्टली बच्चों को अब जो होगा वो कोल्ड एंड कफ होगा। बट ये जो मामला सामने आया है, जो पेरेंट्स हैं बच्चों के वो डर गए हैं, तो आप उनको क्या सलाह देंगे? जनरली ये रिकमेंडेड है कि 2 साल से छोटे बच्चों में आप कफ सिरप का प्रयोग ना करें या अवॉइड करें। बट बड़े बच्चों के अंदर ये दवाइयाँ जो हैं इस्तेमाल की जा सकती हैं, एज़ लॉन्ग एज़ आप ये दवाई डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से लेते हैं, ओवर द काउंटर नहीं लेते और अपने आप डोजिंग नहीं करते हैं, इनसे नुकसान नहीं होगा। इसलिए आपका जो पीडियाट्रिशियन है या बच्चों का जो डॉक्टर हैं, स्पेशली बच्चों के वज़न के हिसाब से इन दवाइयों की मात्रा प्रिस्क्राइब करते हैं और उससे साइड इफ़ेक्ट्स होने की प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन जो बड़ी समस्या है वो अगर दवाई में ही कंटामिनेशन है, उसको हैंडल करना तो बहुत मुश्किल है। वो तो ड्रग रेगुलेटर्स का काम है। कोई घरेलू नुस्खा जो बच्चे को दे सकें अगर कोल्ड एंड कफ होता है तो? माइल्ड सिम्पटम्स में, कफ कोल्ड में आप आराम से घर के भी नुस्खे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हनी यूज़ कर सकते हैं खांसी के लिए, या अगर आपके छोटे बच्चे की नाक ब्लॉक्ड है तो आप उसमें केवल सेलाइन ड्रॉप्स जो होते हैं वो डाल सकते हैं, जिसमें कोई दवा नहीं होती है। इन चीज़ों से भी आप इन छोटे बच्चों के अंदर काम चला सकते हैं। बट अगर काफ़ी सिवियर होता है तो बड़े बच्चों के अंदर कफ सिरप इस्तेमाल किया जा सकता है, ऐसा कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं होता। सर, ये जो डीईजी केमिकल है, आखिर ये केमिकल क्या है? डाइथिलीन ग्लाइकॉल या डीईजी एक एंटी फ्रीज या कूलेंट में इस्तेमाल होता है और ये दवा बनाने की प्रक्रिया में प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल की जगह लोग इसे रिप्लेस कर देते हैं और ये टॉक्सिक और हार्मफुल होता है। तो ये रेगुलेटर्स का काम है कि दवाओं को टेस्ट करके ये पकड़ा जाए कि ये पदार्थ नहीं होना चाहिए उसके अंदर। पहले भी कई केसेस सामने आए इसको लेके। जी हाँ, पहले भी ये कई केसेस हुए। मैंने जैसे बताया कि 1998 में गुड़गांव में बहुत सारे बच्चे अफेक्टेड हुए थे इसी डाइथिलीन ग्लाइकॉल पॉइजनिंग से। और उज़्बेकिस्तान और गाम्बिया में भी जो दवाएं कफ और पैरासिटामोल के सिरप गए थे इंडिया से, वहाँ भी ये कंटामिनेशन की वजह से बच्चों की डेथ्स हुई थी। तो ये ड्रग मैन्युफैक्चरर की समस्या है। बहुत बहुत शुक्रिया।
तो अभी इस मामले पर जांच जारी है और इन मौतों का जिम्मेदार कौन है, प्रशासन की लापरवाही या वो डॉक्टर जिन्होंने ये प्रिस्क्रिप्शन लिखा है। आपकी इस मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं रहनमा, कैमरामैन विनोद के साथ नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी, दिल्ली।